दोस्तों, जब भी गांव में शादी होती है, शादी की मिठाई विशेष प्रकार के रूम में रखी जाती है। उस कमरे की चाबी जिस बंदे को दी जाती है, वो खुद को कमांडो से कम नहीं समझता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें। और चिकन बना रहा हूँ, आप लोग खा लीजिएगा। फोन चलाते चलाते थक गए होंगे। हाल चाल पूछने का समय गया। किसी को ऑनलाइन जब देखो तो समझ जाओ कि उसका हाल समाचार ठीक है। ऊपर वाला ऑनलाइन वाले को हाल समाचार ठीक रखे।